I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with me. अस्सलाम वालेकुम। तो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ रियाज और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो हम आ गए फिर से आपके लिए नया अमेजिंग और धमाकेदार वीडियो लेकर। तो वीडियो में एंड तक बने रहे, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, कमेंट करना ना भूलें। I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. एवरीवन, आप लोगों को पता तो चल ही गया होगा वीडियो देखकर कि आज हम लोग कहाँ पर विजिट करने वाले हैं। कि आज हम ऐसी जगह पर आए कि ये वीडियो बड़ों के लिए तो है, स्पेशल आज बच्चों के लिए वीडियो होने वाला है। हम आपको यहाँ पर ऐसी जगह पर लेकर आए कि जहाँ पर टॉयज का खजाना, टॉयज कलेक्शन है, जहाँ पूरे अमरेली में आपको नहीं कलेक्शन देखने को मिलेगा, ऐसा कलेक्शन आपको इस शॉप के ऊपर मिल जाएगा। और हाँ, तो यहाँ पर आपको लैम्बोर्गिनी, थार, स्कॉर्पियो और बुगाटी जैसी कार कलेक्शन भी देखने मिल जाएगी। यकीन नहीं हो रहा? तो चलिए देखते हैं। I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. चलिए हम आपको यहाँ के ओनर से मिलवाते हैं। तो क्या नाम है आपका? अर्शिल भाई। पहले तो आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आप हमारे व्यूअर्स को बताइए कि आपके यहाँ कितना सारा कलेक्शन, जैसे कि मैंने अभी आपके पहले कार कलेक्शन देखा, जैसे कि बुगाटी हो गई, लैम्बोर्गिनी हो गई, तो ये मतलब किस टाइप का कार कलेक्शन है? ये पूरा मेटल कलेक्शन है। ये पूरे की पूरी मेटल कलेक्शन कार है कि आप देख सकते हैं। आप थोड़ा अपनी शॉप के बारे में हमारे व्यूअर्स को बताइए कि आपके यहाँ किस टाइप के टॉयज मिलते हैं और क्या क्या वेरायटी है आपके पास? हमारे पास छोटे बच्चों की पूरी टॉयज का वेरायटी है। हमारे पास 800 से ज़्यादा कलेक्शन है। ठीक है, आप देख ही सकते हैं हमारे पीछे कि हमारे पास पूरा गर्ल्स कलेक्शन में भी इतनी ज़्यादा प्रोडक्ट है हमारे पास कि पूरे अमरेली शहर में आपको कहीं नहीं मिलेगा। आप देख ही सकते हैं, ऑनलाइन से भी कम रेट में है हमारे पास। तो आप ये देख ही सकते हैं, ये फ्लैश ड्रम है। आप बाजार में लेना चाहोगे तो आपको 500-600 रुपये से कम नहीं मिलेगा। ऑनलाइन भी देखोगे तो आपको 550 से 600 रुपये में मिलेगा। हमारी शॉप पे सिर्फ 400 रुपये रेट, सिर्फ 400 रुपये, सिर्फ 400 रुपये। तो गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑनलाइन से भी कम प्राइस में आपको ये लोग क्वालिटी दे रहे और प्रोडक्ट प्रोवाइड कर रहे। और जैसे कि मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, अर्शिल भाई ये ड्रोन क्या रेट में आएगा? आप बाजार में लेने जाओगे तो आपको कम से कम 2500-3000 से ज्यादा रेट में मिलेगा। हमारे पास सिर्फ 2000 रुपये, सिर्फ 2000 रुपये में ड्रोन। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि बाजार के अंदर मिलने वाली 3 से 4000 रुपए की ड्रोन, और यहाँ पर आकर आप विजिट करते हो तो ये ड्रोन आपको सिर्फ 2000 रुपए में पड़ेगा। और ऐसा बहुत सारी कलेक्शन मैं देख रहा हूँ। हम अर्शिल भाई से जानते हैं। अर्शिल भाई, आप हमारे व्यूअर्स को ऐसी कौन सी चीजें जो स्पेशल वेरायटी के अंदर है और आप दिखाना चाहोगे? हमारे पास स्पेशल वेरायटी में देखो हमारे पास कार कलेक्शन है और बाइक कलेक्शन है जो पूरे अमरेली शहर में नहीं मिलती आपको। ठीक है, अगर आपको परचेज करनी हो तो राजकोट, अहमदाबाद तक जाना पड़ता था। देखो हमारी रिक्वायरमेंट थी कस्टमर की ढेर सारी कि आप बैटरी ऑपरेट कार और बाइक स्टार्ट कीजिए, तो हमने शुरुआत की, स्टार्ट किया और कस्टमर की पूरा हमको सपोर्ट मिला है। और देखो मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। पूरे की पूरी बाइक जो है हमारे पास कलेक्शन है ना, वो पूरी की पूरी मेड इन इंडिया है, मेड इन चाइना नहीं है। ठीक है भाई, जैसे बता रहे थे पहले लोगों को राजकोट और अहमदाबाद जाना पड़ता था ऐसी कार कलेक्शन के लिए, लेकिन आपको यहाँ पर घर बैठे अमरेली के अंदर ये सब कार कलेक्शन और टॉयज कलेक्शन मिल जाएगा। ये वैरायटी देख के तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर पूरा खजाना पड़ा हुआ है।
और ये ऑपरेट कर रहे हैं बाइक को और बता रहे हैं कि ये पूरी बाइक जो है वो मेड इन इंडिया है। पूरी चार्जेबल है, मेड इन इंडिया। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि ये कलेक्शन इतना है कि आप यहाँ पर आओगे और देखोगे तो आपको प्रोडक्ट के बारे में पता चलेगा। तो अर्शिल भाई हमारे व्यूअर्स को बताइए कि आपकी शॉप कहाँ पर लोकेट है? हमारी शॉप का नाम है एंजल टॉयज अमरेली, ठीक है, बैंक ऑफ इंडिया के आगे, हरी रोड। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं गाइस कि यहाँ पर बहुत सारी टॉयज के अंदर कलेक्शन पड़ा हुआ है कि यहाँ के ओनर बता रहे थे कि उसके पास 700 से 800 ऐसी प्रोडक्ट है टॉयज के अंदर। तो मैं आपको सारी वीडियो के अंदर एक्सप्लोर नहीं करूंगा और जितनी हो सके उतनी हम कवर करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. तो आज का वीडियो हम यहीं पर खत्म करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। हम आपके लिए ऐसे ही नई अमेजिंग और धमाकेदार वीडियो लाते रहेंगे। आपको वीडियो पसंद आया और यहाँ पर आकर आप विजिट करना चाहते हैं, मैं यहाँ पर आपको शॉप का लोकेशन मेंशन कर दे रहा हूँ, आप यहाँ पर आकर विजिट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।